एक होली ऐसी भी। बचपन से ही सुरुचि को होली का त्योहार बहुत अच्छा लगता था। लोगों के रंग बिरंगे चेहरे उसे आकर्षित करते थे। उन्हें देखकर उसकी एक ही इच्छा थी कि वो भी खूब रंग खेले। सुरुचि 3 बहनें थी और जहाँ वे रहते थे वहाँ केवल 2 घर था, एक उनका और एक डॉक्टर आंटी का। आंटी के बेटे कॉलेज में थे। सुरुचि और दोनों बहनें क्रमशः पहली, तीसरी और 5वीं कक्षा में थे, इसलिए उनके साथ होली खेलने का सोच भी नहीं सकते थे। वह दोनों भाई होली के दिन सुरुचि के घर जरूर आते और मम्मी पापा को टीका लगाकर आशीर्वाद लेते और तीनों बहनों के गालों में गुलाल लगाकर हैप्पी होली कहकर चले जाते थे और हिदायत भी देते थे कि तुम तीनों छोटो हो, ज़्यादा होली मत खेलना, तबीयत खराब हो जाएगी। तब सरुचि सोचती, काश भैया जैसे अपने दोस्तों के साथ पक्के रंगों की होली खेलते हैं, हमारे साथ भी खेलते तो कितना मज़ा आता। लेकिन भैया इतने बड़े थे कि वो अपनी यह इच्छा उनसे कह नहीं पाती थी। घर में मम्मी पापा होली नहीं खेलते थे, इसलिए 2-3 रंग के गुलाल और एक डिब्बा चूड़ी रंग पानी में मिलाने के लिए आता था। तीनों बहनें ही एक दूसरे के चेहरे को गुलाल के अलग अलग रंग से सजा देते थे और टब में बने रंगीन पानी को एक दूसरे के ऊपर पिचकारी से डालकर खुश हो जाते थे। इस रंग से भी उनको सुरक्षित रखने के लिए माँ सवेरे से उन्हें नारियल तेल का रक्षा कवच पहना देती थी, जो सुरुचि के रंगे रहने की हसरत पर तुषारपात करती थी। शायद इस होली से दोनों बहनें खुश थी, पर सुरुचि को तो पक्की होली खेलने का मन करता था, लेकिन करे क्या, क्योंकि जब अपनी पक्के रंग की होली खेलने की इच्छा वो अपनी बहनों को बताती तो दोनों बहनें उसे पागल कहती कि कौन पक्के रंग की होली खेलकर अपना हाथ मुंह खराब करे। सुरुचि सड़क पर आने जाने वाली टोली को रंग बिरंगे रंग में रंगा देखती तो मन करता काश मैं भी ऐसी होली खेलती। समय बीतता गया और सुरुचि कॉलेज पहुंच गई। उसे लगा अब बड़ी हो गई हूँ, सहेलियों के साथ खूब होली खेलूंगी। जब सड़क पर सहेलियों के साथ उनकी टोली जाएगी तो लोग देखते रह जाएंगे। सुरुचि की फूटी किस्मत की उसकी कोई भी सहेली होली नहीं खेलती थी। टोली में जाना तो दूर की बात, वो घर से नहीं निकलती थी। फुफेरे भाई की शादी के बाद सुरुचि बहुत खुश थी। भाभी के साथ वह अब खूब होली खेलेगी, पर सुरुचि और होली का 36 का आंकड़ा था। भाभी के साथ होली खेलने बुआ के घर आई। बुआ ने बाकी बातों के साथ हिदायत दी कि तेरी भाभी को ज़्यादा रंग मत लगाना, वरना छुटकी की तबीयत खराब हो जाएगी। 3 साल में भाभी की 2 बेटियां हो गई। इस दौरान होली के नाम पर केवल टीके से काम चला। सुरुचि की दोनों बहनों की शादी हो गई, वह अकेले रह गई। अब भाभी की एक बिटिया 8 साल की और दूसरी 5 साल की थी। फिर मन में उम्मीद की भतीजियों के साथ दिन भर मन भर के होली खेलेगी। होली के साजो सामान के साथ बुआ के घर पहुंच गई। होली के दिन सवेरे भाभी ने बड़े प्यार से कहा, 2 दिन बाद बड़ी की परीक्षा है और छोटी का तो छोटी ही है, इसलिए इन्हें ज़्यादा रंग मत लगाना। भाभी का प्यार से बोला यह वाक्य उसके कान में गर्म शीशे की तरह पिघल रहा था। फिर सुरुचि की भी शादी हो गई। मन में एक आशा की किरण की अपने पति के साथ
मन भर के होली खेलेगी और अब जाकर उसके बचपन की इच्छा पूरी होगी। सुरुचि यह सोच कर ही बहुत खुश थी। होली के 2 दिन पहले बाजार से पक्का रंग, मखौटा और बैलून ले आई। लेकिन कहते हैं ना कि किस्मत खराब हो तो ऊंट के ऊपर बैठे आदमी को कुत्ता काट लेता है। वही हाल सुरुचि का था। होलिका दहन के बाद घर आई तो शरीर में दर्द और कपकपी। डॉक्टर ने कहा वायरल है, रंग बिल्कुल मत खेलना वरना तबीयत और बिगड़ जाएगी। डॉक्टर जाने के बाद भगवान के पास जाकर सुरुचि ने प्रतिज्ञा ली, अब कभी होली खेलने के बारे में सोचेगी नहीं, केवल शगुन का टीका ही लगवाएगी। वक्त के साथ बेटा 25 साल का हो गया, उसकी शादी हो गई। सुरुचि ने बहू को पहली होली में मायके जाने से रोक लिया और प्यार से समझाया, कल बेटे के साथ उसके सब दोस्तों के घर जाना और खूब होली खेलना। ये मेरी बचपन का सपना था कि मैं खूब होली खेलूं, जो आज तक पूरा नहीं हुआ। सुबह बहू ने सुरुचि से आशीर्वाद लिया और उसे आंगन में बुलाया। बाहर आते ही सुरुचि के ऊपर रंगों की बौछार के साथ आवाज आई, हैप्पी होली आंटी जी। सुरुचि के गाल पर बहू ने रंग लगाते हुए कहा, माँ जी, आपके बचपन का सपना आज हम सब मिलकर पूरा करेंगे। मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी, बल्कि आज हम सब आपके साथ होली खेलेंगे। आज सुरुचि का तन और मन रंग से सरोबार था।